मेरा नाम है डॉक्टर इंदु त्यागी। बुखार के साथ सर्दी लगना, गले में दर्द होना, खांसी होना, पेट में दर्द होना, पूरे शरीर में दर्द बने रहना या उल्टी जैसा मन होना या सर में दर्द होना, इस तरह के सिम्टम के साथ पेशेंट दिन पर दिन ओपीडी में बढ़ रहे हैं। अगर आपके साथ भी इस तरह के लक्षण है तो मैं आपको कुछ टेस्ट बता रही हूँ, वो टेस्ट आप तुरंत कराएं। फर्स्ट है सीबीसी, सेकंड एमपी, थर्ड नंबर पर है विडाल, फोर्थ नंबर पर है सीआरपी और फिफ्थ नंबर पर है डेंगू NS1। ये ब्लड टेस्ट हैं, आप ये टेस्ट तुरंत कराएं और अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। नमस्ते।